बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ड्राई कफ या खुशक खांसी की जो बड़ी वजूहात होती हैं, इनमें से एक बड़ी वजह जो है वो गैस्ट्रोएसोफेगियल रिफ्लेक्स डिजीज है कि जब आपके स्टमक यानी मैदा से जो तजाबियत है वो आपके गले में आती है, खास तौर पे इस वक्त जब आप लेटे हुए होते हैं या रात को सोए हुए होते हैं। दूसरे नंबर पे जो चीज है वो आपके साइनस का मसला है। ये जो हमारी नाक की हड्डियां हैं, इनके दरमियान में खाली जगह होती है, जब इसकी सोजश हो जाती है तो इसको साइनोसाइटिस कहते हैं। तो इसकी वजह से जो केरा है पीछे की तरफ गिरता है, जिसको हम पोस्ट नेजल ड्रिप्स कहते हैं। खास तौर पे ये जब आप रात को सोते हैं तो सुबह को उठने के बाद इस केरे की वजह से आपको बार बार खांसी करके गले को साफ करना पड़ता है। इसके बाद एक अस्थमा की टाइप होती है जिसको एलर्जिक अस्थमा कहते हैं। जिस तरह गर्दो गुबार के मौसम में हर तरफ गर्दो गुबार होती है, तो कुछ के अंदर सांस की नालियों की जो तंगी होती है इस एलर्जी की वजह से होती है। और खास तौर पे जो इसकी इब्तदाई स्टेज होती है, इसमें वीजिंग के अलावा खांसी होती है जो खुशक होती है, और इसकी बड़ी वजूहात है खुशक खांसी की।